मिलिए दुनिया के सबसे वफादार कुत्तों से जो कभी आपका साथ नहीं छोड़ेंगे, और लास्ट वाला तो अपने मालिक के लिए जान देने के लिए तैयार हो जाता है। पहले मेरी तरह जैसे जर्मन शेफर्ड पसंद है वो लाइक और सब्सक्राइब करें। नंबर 1 पर है जर्मन शेफर्ड, बुद्धिमान और रक्षक, या आपको कभी अकेला नहीं छोड़ेंगे। नंबर 2 पर है लैब्राडोर रिट्रीवर। नंबर 3 पर है डोबरामन, तेज, चौकस और अपने मालिक के प्रति वफादार। नंबर 4 पर है रॉटवीलर, शक्तिशाली और अपने घर के प्रति जिम्मेदार। ऐसी और वीडियो देखने